दोस्तों क्या खूबसूरत नज़ारा है प्रकृति का। और ये अरावली है हमारी दुनिया का जो सबसे प्राचीनतम कह सकते हैं हम पहाड़ी क्षेत्र है। और सबसे जो नवीनतम है वो आप सभी जानते हो, हिमालय पर्वतमाला है। देखिए क्या लोकेशन है, क्या खूबसूरत नज़ारा है। और ये खजूर और नारियल के पेड़ हैं जो माइंड ब्लोइंग। हाय बिकी। अब हम लोग ऊपर जा रहे हैं, वहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं दोस्तों। देखिए ऐसा रास्ता है और बारिश हो तो इस रास्ते का आप आनंद ले सकते हैं। हाय ड्यू। और देखिए वहाँ पे लड़के लोग नहा रहे हैं। इस कुंड का नाम है नाग कुंड। और हम लोग फाइनली यहाँ पे पहुँच चुके हैं और बहुत इंजॉय करने वाले हैं यहाँ पे। वो झरना आ रहा है ऊपर से एक, देखिए कितना खूबसूरत झरना है। बताया जाता है ये एनी टाइम चलता रहता है यहाँ पे।